Hello students, good morning. Hope all of you are fine at your home. So stay at your home, be safe and be healthy. Yes dear kids, in the previous video we have to started the 8th class 2nd chapter population dynamics. And in that chapter we have to discuss about the first topic, distribution of the population. Density of population, three types we have to divide: densely populated areas, sparsely populated areas and moderately populated areas. So in today's video we have to discuss about the next topic. Its name is the overpopulation and underpopulation. Overpopulation, according to the area more people are living. Underpopulation, according to area less people are the living. So that area we have to consider the underpopulation area. So let we start. The total population of a country or a region really matches with its own known and available resources. कोई भी कंट्री की पॉपुलेशन उस चीज़ की के साथ मैच करते कि वहाँ पर कौन से सोर्सेज अवेलेबल हैं. द एक्चुअल सिचुएशन इज डैट द पॉपुलेशन इज मोर एंड रिसोर्सेज आर लेस और वाइस वर्सा. सिचुएशन या तो पॉपुलेशन ज़्यादा होगी सोर्सेज के अकॉर्डिंग और या पॉपुलेशन कम होगी अकॉर्डिंग टू द सोर्सेज. So we know the fact neither the population is evenly distributed nor the resources are evenly distributed. ना ही तो population evenly distributed हर एक जगह पर equal है और ना ही जो हमारे resources हैं वो equal है. Some places at more natural resources are found and some at the less, same as it is the population area. So overpopulation, when the total population of a country or a region is much more than what the total known and available resources in that country or the region can actually support. Such situation in that country or the region is called overpopulation. Total population country ki ek region mein aur total available resources us country ka, is situation mein hum kya kehte hain, that is the overpopulation area. Population zyada honi, more jitne hamare resources available hain unse zyada. So that we have to consider the overpopulation. To decide whether the country is overpopulated or not, we have to take it into consideration. Kyon si total population of that country, total food production, sustainability of a country on its resources, mostly the unwanted increase in the population. Jo hum chahte hain unse zyada increase hona, due to the high, kis cheez ke karan? बर्थ रेट हाई होना, डेथ रेट लो होना एंड माइग्रेशन ऑफ पीपल फ्रॉम द अदर पार्ट्स इन दैट कंट्री. दूसरे कंट्री से वहाँ पर लोगों को आकर ज़्यादा रहना. सो दैट इज़ आल्सो. सो द कंट्री विच हैज़ मोर पॉपुलेशन, जिस कंट्री की ज़्यादा पॉपुलेशन मे नॉट बी ओवर पॉपुलेटेड. एज मच कंट्रीज कैन सपोर्ट देयर पॉपुलेशन रिस्पेक्ट ऑफ फूड, शेल्टर, एम्प्लॉयमेंट, ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करते हैं. सो कुछ सम ओवरलोडेड ओवर पॉपुलेटेड कंट्रीज़ हैं वर्ल्ड में, जैसे चाइना. स्पेस कम है, एरिया कम है, रिसोर्सेज आर लेस बट पीपल आर द लिविंग एच हेयर मोर. इंडिया, यूएसए, इंडोनेशिया, बांग्लादेश एंड पाकिस्तान एंड ब्राज़ील. सो दीज आर द कंट्रीज ऑफ द वर्ल्ड हु हैव द ओवर पॉपुलेटेड कंट्रीज. सो इम्पैक्ट क्या पड़ेगा ड्यू टू ओवर पॉपुलेशन का? Continuous storage of the resources as demand is more than the ability of. Demand ज़्यादा होगी but resources हमारे पास कम होंगे. Employment opportunities कम होंगी, job को ढूंढने वाले ज़्यादा होंगे और इससे हमारी क्या unemployment create होगी. जैसे आजकल हमारी इंडिया में है, population ज़्यादा है, jobs are less, so many unemployed students are freely. Majority of the population will have less income. जितनी भी population होगी तो उसमें income कम होगी due to the underemployment and people will thus live in the slums. मजबूरियों में उनको रहना पड़ रहा है. Due to the short supply of the consumable goods, there is a general tendency for the higher sale. Supply कम होगी, ठीक है, तो क्या हम कह सकते हैं जो उनकी rate and that would be the increase. Prices increase होंगे. सो क्यों इंक्रीज होंगे? बिकॉज डिमांड. सो कॉस्ट ऑफ लिविंग बिकम्स कंपैरेटिवली हाई.
Poor and inadequate infrastructure can impact the sanitation, medical facilities and general health conditions. अच्छे से इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं होगा, लोग प्रॉपर वे से नहीं रह पाएंगे, क्राउडेड एरिया होगा, उससे सैनिटेशन की प्रॉब्लम होगी, ठीक है, हम कह सकते हैं बैक्टीरिया वगैरह ज़्यादा स्प्रेड होगा, मेडिकल फैसिलिटीज़ प्रॉपर से नहीं मिलेंगी और हमारे जो नॉर्मली हेल्थ कंडीशन है डैट वुड नॉट बी द गुड. मोर लैंड इज नीडेड टू मीट द नीड्स ऑफ मोर पॉपुलेशन. जितनी पॉपुलेशन ज़्यादा होगी उतनी लैंड हमें ज़्यादा चाहिए. सो फॉरेस्ट एरिया को हमें कट करना होगा और लैंड प्रोवाइड करने के लिए शेल्टर एंड प्रोड्यूसिंग मोर फूड. नॉर्मली सच कंट्रीज हैव टू इम्पोर्ट मोर गुड्स एज दे कैन एक्चुअली एक्सपोर्ट. जितना एक्सपोर्ट करते हैं उससे ज़्यादा इम्पोर्ट करते हैं, मतलब ज़्यादा खरीदते हैं बिकॉज टू फुलफिल देयर डिमांड्स ऑफ द पॉपुलेशन, पॉपुलेशन की डिमांड्स को फुलफिल करने के लिए. सो दिस लेड टू इम्बैलेंस इन ट्रेड. और जो ट्रेड में वो इम्बैलेंस है. एक्सेसिव यूज ऑफ फॉसिल फ्यूल्स फॉर डोमेस्टिक कुकिंग. कुकिंग के लिए फ्यूल ज़्यादा चाहिए. पब्लिक और पर्सनल ट्रांसपोर्ट ज़्यादा चाहिए. सो इंडस्ट्री ज़्यादा चाहिए, जिससे क्या जो ग्लोबल वार्मिंग वो इंक्रीज हो रही है, जो हमारा एटमोसफेयर है वो ज़्यादा गंदा हो रहा है. सो प्रॉब्लम्स ऑफ ओवर पॉपुलेशन इन अ कंट्री और अ रीजन कैन बी रिड्यूस. कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, कैसे उसे सॉल्व आउट कर सकते हैं, लोगों के बीच में अवेयरनेस करनी होगी पॉपुलेशन के अकॉर्डिंग लेकर, प्रॉपर और टाइमली एजुकेशन देनी होगी लोगों को और फैमिली प्लानिंग प्रोग्राम्स करने होगा. मीन्स हमें बर्थ रेट को कंट्रोल करना होगा. सो बेटर हेल्थ केयर एंड डेवलपमेंट इंडस्ट्रीज फॉर द क्रिएशन ऑफ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज हैव ऑल्सो हेल्प एन ओवर पॉपुलेटेड कंट्री. अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज प्रोवाइड होनी, इंडस्ट्रीज की डेवलपमेंट करनी होगी ताकि जो अनएम्प्लॉयमेंट है उसे हम खत्म कर सके, लोगों को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा से ज़्यादा काम मिल सके. सो नेक्स्ट वन इज द अंडर पॉपुलेशन एरिया. When the total population of a country or a region is much less than what the total known and available resources in that country or a region can actually support such a situation. मतलब resources ज़्यादा होना और population कम होना, that area we have to consider the underpopulation area. And in this situation, total available resources of the country are not fully utilized. कि जितने रिसोर्सेज हैं वो प्रॉपर वे से यूटिलाइज नहीं हो रहे, उनको हम ज़्यादा यूज़ नहीं कर रहे. सो मेन कॉज क्या है, डिक्रीज इन डेथ रेट कम होना, डिक्रीज इन बर्थ रेट कम होना, डेथ रेट ज़्यादा होना और लोग हैं माइग्रेट हो रहे हैं, आउट माइग्रेशन ऑफ पीपल फ्रॉम डैट कंट्री. उस कंट्री से लोग बाहर जा रहे हैं, वहाँ पर नहीं रह रहे. सो सम ऑफ द अंडर पॉपुलेटेड कंट्रीज ऑस्ट्रेलिया, कैनेडा, प्रेरी रीजन USA एंड Amazon रिवर बेसन डैट इन द साउथ अमेरिका. सो ऑल दीज कंट्रीज और द रीजन्स हैव द लेस पॉपुलेशन मे नॉट बी अंडर पॉपुलेटेड एंड एक्चुअल रोल इज डैट द टोटल पर कैपिटा अवेलेबल रिसोर्सेज दे हैव टू बी लेस यूटिलाइज. सो इसका इम्पैक्ट क्या पड़ेगा, शॉर्टेज ऑफ स्किल्ड लेबर, स्किल्ड लेबर हमें चाहिए, कॉज द पुअर डेवलपमेंट ऑफ द अवेलेबल रिसोर्सेज एंड इस कैन लेड टू द पुअर इकोनॉमिक ग्रोथ. नहीं होगी, काम कम होगा तो इकोनॉमिक ग्रोथ इज नॉट द पॉसिबल. सो लो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग दे हैव टू बी अडॉप्टेड. अंडर पॉपुलेशन कॉज द डिक्रीज द डिमांड ऑफ द कंज्यूमर गुड्स एंड द सर्विसेज. पॉपुलेशन कम है, गुड्स हमारे पास ज़्यादा हैं तो प्राइस भी उन लोग चीज़ों का कम होगा, डैट नॉट बी द टू मच हाई. सो नेक्स्ट, देर इज अ फॉल इन द प्राइजेज ऑफ गुड्स ड्यू टू द लेस डिमांड और मोर अवेलेबिलिटी. मोर अवेलेबिलिटी है और डिमांड लेस है तो प्राइस कम होगा. दोज इंडस्ट्रीज विच आर द लेबर इंटेंसिव विल नॉट बी डेवलप्ड इन सच कंट्री. जो इंडस्ट्रीज में लेबर की ज़्यादा ज़रूरत है वो इंडस्ट्रीज जहाँ पर नहीं चलेंगे. क्यों, बिकॉज हेयर लेबर इज नॉट द प्रोवाइडेड, वहाँ पर लेबर नहीं मिलेगी उनको. सो ड्यू टू द कॉन्टिन्यूस लेस प्रेशर ऑन द अवेलेबल रिसोर्सेज, पोल्यूशन ऑफ द एयर, वाटर, लैंड एंड विल बी द लेस. प्रेशर नहीं है रिसोर्सेज के ऊपर तो पोल्यूशन भी वहाँ पर नहीं है, जैसे एयर, वाटर और लैंड पोल्यूशन विल नॉट बी दैट सच प्लेसेस. हैंस द सिचुएशन ऑफ द अंडर पॉपुलेशन एंड द ओवर पॉपुलेशन बोथ आर नॉट सुटेबल फॉर द हेल्दी ग्रोथ. हेल्दी ग्रोथ के लिए सुटेबल नहीं है एंड डेवलपमेंट ऑफ अ कंट्री और अ रीजन.
सो वन शुड ट्राई टू अचीव द स्टेजेस ऑफ ऑप्टिमम पॉपुलेशन. हमें कहते हैं ऑप्टिमम पॉपुलेशन होनी चाहिए, मीन्स टोटल अवेलेबल रिसोर्सेज इन दैट कंट्री आर सफिशिएंट टू सपोर्ट द सर्टेन नंबर ऑफ पीपल. जितने रिसोर्सेज अवेलेबल हैं उसके अकॉर्डिंग उतने ही लोग वहां पर रहने चाहिए, ना ज्यादा ना कम. सो दैट वी हैव टू कंसीडर द ऑप्टिमम पॉपुलेशन. व्हाट वी हैव टू कंसीडर? ऑप्टिमम पॉपुलेशन. सो होप ऑल ऑफ यू हैव अंडरस्टैंड दिस टॉपिक, ओवर पॉपुलेशन एंड अंडर पॉपुलेशन एरिया. सो ऑल द स्टूडेंट्स वॉच द वीडियो केयरफुली एंड डू द असाइनमेंट वट एवर असाइन टू यू. सो टेक केयर. बाय बाय.